एक सुंदर पहाड़ी गांव में राज नाम का एक दयालु व्यक्ति रहता था। राज के पास एक निष्ठावान कुत्ता था जिसका नाम सथी था और वह बचपन से ही राज के साथ था। सथी केवल एक पालतू जानवर नहीं था, वह राज का स्थायी साथी था जो उसकी खुशियों और दुखों में हमेशा शामिल रहता था। एक सर्दी में गांव पर एक भयंकर बर्फीला तूफान आया। सड़कों पर बर्फ जम गई और लोग अपने घरों में फंस गए। राज को अपनी बुजुर्ग माँ की चिंता थी, जो गांव के बाहरी इलाके में एक छोटे से घर में अकेली रहती थी। उसे पता था कि माँ को आवश्यक वस्तुओं की जरूरत थी, लेकिन तूफान के कारण यात्रा करना असंभव हो गया था। अपनी माँ की मदद करने के लिए राज ने तूफान का सामना करने का निर्णय लिया। सथी अपने मालिक की चिंता को महसूस करते हुए पीछे रहने को तैयार नहीं था और राज के साथ चलने पर अड़ा रहा। साथ में वे बर्फीले तूफान में बाहर निकले, गहरी बर्फ और तेज हवाओं के बीच रास्ता बनाते हुए। हालात कितने भी कठिन क्यों न हो, सथी की निष्ठा कभी कमजोर नहीं पड़ी। उसने राज को बर्फीले ढेरों के बीच मार्गदर्शन किया और अपने शरीर से उसे गर्म रखा। घंटों की मेहनत के बाद वे अंततः घर पहुंचे। राज की मां उन्हें देखकर राहत और आभार से भर गई। Oh my वे रात God. भर घर में रहे और आग के पास गर्मी ली। अगले दिन तूफान थम गया और राज और सथी गांव की ओर वापस लौटे। गांव वालों ने सथी की बहादुरी और समर्पण को देखा और उसकी और राज के बीच के बंधन की सराहना की। सथी की अडिग निष्ठा ने न केवल राज के परिवार की मदद की, बल्कि पूरे गांव को अपने साथियों की निष्ठा को महत्व देने और संजोने के लिए प्रेरित किया। राज और सथी अपने घर लौटे, उनके बीच का बंधन और भी मजबूत हो गया। यह जानते हुए कि सच्चा साथी होने का मतलब है एक दूसरे के साथ हर स्थिति में खड़ा रहना।